किसने मारा? पापा मैं आ गई। आ जाओ बेटा, जल्दी से सो जाओ। पापा का अच्छा उल्लू बनाया। अरे ये क्या है? अरे यार लोग रास्ते पर कचरा डालते हैं। पहले ही स्वच्छता अभियान चल रहा है। रुको अभी बताती हूँ। ये लो अपना कचरा अपने पास रखो। अरे बेटा चलो यहाँ से। सॉरी भाई साहब। कचरा रास्ते पर मत डालना, नहीं तो मैं देख लूंगी। अरे बेटा ऐसा मत बोलो, चलो यहाँ से। सॉरी भाई साहब।